आज की वीडियो में आपको अमरनाथ यात्रा के लिए हेलीकॉप्टर बुकिंग से जुड़ी सारी जानकारी दी जाएगी। इस वीडियो में आपको हेलीकॉप्टर की स्टेप बाय स्टेप बुकिंग से लेकर किराए के बारे में बताएंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। भगवान शिव से जुड़ा अमरनाथ धाम जम्मू और कश्मीर राज्य में स्थित है और भगवान शिव के भक्तों के लिए एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थान है। अमरनाथ यात्रा के दो रास्ते हैं। अगर आप पहलगाम के रास्ते यात्रा करते हैं तो आपको लगभग 30 किलोमीटर की कठिन यात्रा करनी होगी और दूसरी तरफ 14 किलोमीटर लंबा बालटाल का रास्ता है, जो छोटा तो है पर इस रास्ते पर यात्रा और भी कठिन है। हेलीकॉप्टर सेवा उन यात्रियों के लिए इस कठिन यात्रा को बहुत आसान बना देती है जो इस कठिन पैदल यात्रा को किसी कारण से नहीं कर सकते। इस साल बालटाल से पंचतरनी का एक तरफ का किराया 2800 और दोनों तरफ का किराया 5600 रुपये है। वहीं अगर आप पहलगाम से यात्रा कर रहे हैं तो एक तरफ के 4200 और दोनों तरफ के 8400 रुपये खर्च करने होंगे। अगर आप श्रीनगर से पहलगाम जाना चाहते हैं तो 10,800 और श्रीनगर से बालटाल के लिए 11,700 रुपये खर्च करने होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए जानते हैं कि अमरनाथ यात्रा के लिए हेलीकॉप्टर बुकिंग कैसे करें। सबसे पहले आपको jksasp.nic.in वेबसाइट पर जाना होगा। उसके बाद आप हेलीकॉप्टर बुकिंग फॉर श्री अमरनाथ जी यात्रा 2023 पर क्लिक कीजिए या आप डायरेक्ट jskasp.nic.in/online services पर जा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आप बुक/प्रिंट हेली टिकट पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आप पेज पर नीचे आएँ और एग्री चेक बॉक्स पर टिक करके रजिस्टर पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और कैप्चा फिल करके सेंड ओटीपी पर क्लिक कीजिए। अब आपके मोबाइल पर जो ओटीपी आया है उसे एंटर करके वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करें। अब आप यहां पर यात्री की डिटेल डालिए, जैसे नाम, फादर या हस्बैंड का नाम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आपको मोबाइल और ईमेल आईडी प्री फिल मिलेगा। आप चाहें तो इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर भी डाल सकते हैं। इसके बाद आप अपनी स्टेट और डिस्ट्रिक्ट चूज़ करें। आप ब्लड ग्रुप भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ आप अपनी फ़ोटो आईडी सिलेक्ट करें, जैसे पासपोर्ट, पैन, आधार या ड्राइविंग लाइसेंस। यहाँ आप अपने फ़ोटो आईडी को JPG फॉर्मेट में अपलोड करें। इसके बाद आप एड्रेस फिल करें और कैप्चा एंटर करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। अब आप ऐड को यात्री स्टेप पर जाकर और भी यात्रियों को इस तरह से ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आप बुक टिकट स्टेप पर क्लिक करें। ट्रिप टाइप में आप अगर एक तरफ का हेलीकॉप्टर बुक करते हैं तो वन वे सेलेक्ट करें, या आने और जाने दोनों तरफ का हेलीकॉप्टर बुक करना है तो राउंड ट्रिप सेलेक्ट करें। फिर यात्रा की डेट सिलेक्ट करें। यहाँ हेलीकॉप्टर जाने का टाइम स्लॉट सिलेक्ट करें और इसी तरह यहाँ पर आप वापस आने का टाइम स्लॉट सिलेक्ट करें। यहाँ आप सेम डे यानी उसी दिन या अगले दिन वापसी के लिए नेक्स्ट डे में से स्लॉट चूज़ करें। रूट ऑफ यात्रा में आप जिस रास्ते से हेलीकॉप्टर सेवा चाहते हैं उसे सिलेक्ट करें। अगर आप बालटाल रूट से जाएंगे तो नीलग्रात पंचतरनी सिलेक्ट करें, या पहलगाम से जाने के लिए पहलगाम पंचतरनी सिलेक्ट करें। आप चाहें तो श्रीनगर से बालटाल या श्रीनगर से पहलगाम तक भी हेलीकॉप्टर कर सकते हैं। इसके बाद आप हेलीकॉप्टर ऑपरेटर सिलेक्ट करें। यहाँ वापस आने का रूट और ऑपरेटर सेलेक्ट करके चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको किराया और हेलीकॉप्टर की उपलब्ध टिकटों की संख्या दिख जाएगी। अगर आपको यात्रा की डेट्स चेंज करनी है तो एडिट जर्नी डिटेल्स पर जाइए या आगे बढ़ने के लिए प्रीव्यू जर्नी डिटेल्स पर क्लिक करें। यहाँ आप पेमेंट गेटवे सिलेक्ट करें और आप जिस भी पेमेंट मोड से पेमेंट करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करके पेमेंट कर दें। आपकी टिकट बुक हो चुकी है। आप बुकिंग हिस्ट्री टैब में जाकर टिकट चेक कर सकते हैं। आप प्रिंट ग्रुप टिकट या प्रिंट टिकट पर जाकर टिकट प्रिंट कर लीजिए। तो इस तरह से आप आसानी से अमरनाथ यात्रा के लिए हेलीकॉप्टर बुकिंग कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपकी यात्रा सुखद हो। धन्यवाद।